हेलो दोस्तों, मेरा नाम है नेहा। वेलकम टू माय चैनल। तो पूरा संसार श्री राम को राजा दशरथ के बड़े पुत्र के रूप में जानता है, लेकिन बहुत कम लोग जानते हैं कि श्री राम से भी पहले राजा दशरथ की एक पुत्री थी, जिनका नाम था देवी शांता। वाल्मीकि रामायण के बालकांड में उनका उल्लेख तो मिलता है, लेकिन उनके बारे में विस्तार से बहुत कम कहा गया है। शांता राजा दशरथ की बड़ी संतान, राजा दशरथ और माता कौशल्या की पहली संतान थी शांता, अर्थात श्री राम की बड़ी बहन। एक बार अंग देश के राजा रोमपद और उनकी पत्नी वर्षी अयोध्या आए। राजा रोमपद दशरथ के घनिष्ठ मित्र थे और वर्षी माता कौशल्या की बड़ी बहन। मजाक मजाक में वर्षी ने राजा दशरथ से उनकी कन्या मांग ली, क्योंकि उनके स्वयं के कोई संतान नहीं थी। राजा दशरथ ने उनकी पीड़ा को समझा और रघुकुल की परंपरा का पालन करते हुए, जो थी प्राण जाए पर वचन ना जाए, उन्होंने अपनी प्यारी पुत्री शांता को गोद देने का वचन निभाया। इसके बाद शांता अंग देश की राजकुमारी बन गई। राजा रोमपद शांता से अत्यंत स्नेह करते थे। एक बार वे शांता से बातों में इतने खो गए कि द्वार पर आए एक ब्राह्मण को अनदेखा कर बैठे। वो ब्राह्मण इंद्रदेव के भक्त थे और उनके अपमान से इंद्र क्रोधित हो गए। कुछ समय बाद अंग देश में भीषण अकाल पड़ा। इंद्रदेव को प्रसन्न करने के लिए राजा रोमपद ने ऋषि श्रृंगी को यज्ञ करने के लिए आमंत्रित किया। श्रृंगी ऋषि ने यज्ञ संपन्न किया और उस यज्ञ के फलस्वरूप वर्षा हुई और अंग देश को अकाल से मुक्ति मिली। प्रजा ने ऋषि श्रृंगी के योगदान को सहारा और सम्मान पूर्वक शांता का विवाह ऋषि श्रृंगी से कर दिया। बाद में इन्हीं ऋषि श्रृंगी ने राजा दशरथ के लिए पुत्र कामेष्टि यज्ञ किया, जिसके फलस्वरूप श्री राम, लक्ष्मण, भरत और शत्रुघ्न का जन्म हुआ। इस प्रकार देवी शांता ने न केवल श्री राम की बहन थी, बल्कि उनके जन्म का मार्ग प्रशस्त करने में अहम भूमिका निभाने वाली एक पवित्र नारी भी थी। हालांकि शांता का जन्म रघुकुल में हुआ था, लेकिन उन्हें गोद दिए जाने के बाद उनका स्थान रामायण की कथा में सीमित होकर रह गया। इसलिए उनका नाम आम लोगों की स्मृति में धीरे धीरे गुम होता चला गया। परंतु जो जानता है, वो आज भी उन्हें आदर और श्रद्धा से याद करता है। एक ऐसी बहन, एक ऐसी देवी जो त्याग, धैर्य और धर्म का प्रतीक थी। थैंक यू दोस्तों। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक और सब्सक्राइब कर देना।